अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कशिर खबरनामे हेत छुस साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मंज हाजिर। तो पे खबरन हुन तफसील जानन ब्रो अख नजर अचन खास खास खबरन पे। सरनगर के नवाकदल इलाकस मंज आम शहरी गोल लगित हलाक। जनूबी कशिर हंदिस बेजबाड़िस मंज पुलिस अफसर गोलन हुन शिकार। हस्पतालस मंज जख्मन हुन दाग नवा त्रंकी। जम्मूस मंज पीडीपी तरफ कन्वेंशन साज। भारतीय जनता पार्टी तरफ लोग तकसीम करने सियासत जारी। महबूबा मुफ्ती। भद्रवाहस मंज कांग्रेस पार्टी तरफ कन्वेंशन साज। मरकजी सरकार तरफ जम्मू कशीर हंदन लूकन सत कर आमित वादे सत गुलाम नबी आजाद। कोरोना वायरस मद्देनजर थवित श्रीनगर में तुलने आमित संजीद कदम। अत पे रूट लागन सवाल लूकन हुन अथवा सठा जरूरी। जिल तरकियती कमिश्नर श्रीनगर। The Pearls Cambridge Alliance Parapura Srinagar, most trusted coaching center of Kashmir, offers comprehensive coaching for 8th, 9th, 10th all subjects, 11th, 12th medical, non-medical, arts, commerce all subjects. Also offers coaching for entrance exams, NEET, IIT, JEE, BLLB, CLAT, AMU, JMI, JNU, CU, KU. For further details do contact The Pearls Cambridge Alliance Parapura Srinagar. Call on 9469-888-777. Pearls Cambridge Alliance, creating front runners of tomorrow. ناظرین پیش خبرن تفصیل سرنگر کے نواکدل علاقس میں شام پہ تمہ سات کھل بل سپزمت یلت نامعلوم بندوق بردارو طرف اک شخص گولن ہند نشان بناونا آو ون چیوان ز شام پہ سرنگر کے نواکدل علاقس میں نامعلوم بندوق بردار نمودار سپزمت یت دوران بندوق بردارو طرف روحوف احمد خان ناوک اک شخص گولن ہند نشان بناونا آو یدو زخمی شخص علاج مالج باپت ہسپتال مز داخل کرنا آو تاہم سہ زخمن ہز دگ نوترن کن فوت سپدمت یل زن یہ واقع پیش ان پت علاقس مز سکیورٹی مزید سخت کرنا آئی یپر شام پہ جنوبی کشیر ہندس بجبہاڑی قصبس مز تمہ سات خل بل سپزمت یل ات نامعلوم بندوق بردارو طرف پولیس افسر گولن ہند نشان بناونا آو ون چیوان ز شام پت نامعلوم بندوق بردارو طرف بیجبیڑ قصبس مز پولیس افسر محمد اشرفس پٹ ان کھل گول چلاونا آمت یت دوران سہ شدید زخمی سپود یت زخمی پولیس افسر علاج معالجہ باپت سرنگر ہسپتال منتقل کرنا آو تاہم چ خبر موصول سپز مز کہ سہ زخمن ہز داغ نوترن کن ہسپتالس مز فوت سپدمت یل زن یہ واقع پیش ان پتہ قصبس مز سکیورٹی مزید سخت کرنے چھ آمت سرنگر کس نواکدل علاقس تو بجبیڑس مز شام پت بندوق بردارو طرف اک پولیس افسر تو اک عام شہری گولن ہند نشان بناونا آمت یت دوران دشوئی جاں بحق سپد تت بجبیڑ پہ ونکن سن ساتھی فدا حسین اس براہ راست موجود فدا کیا تازہ ترین تفصیلات اس بجبیڑ علاقس مز یہ واقع پیش آو یہ واقع کتین آو پیش تو کیا تازہ ترین تفصیلات ات حوالہ فدا اس یہ کی کال برو ات بجبیڑس مز یہ واقع پیش آو یت مز اک پولیس افسر شدید زخمی سپود یم پت سرنگر علاج معالجہ باپت منتقل کرنا آو تازہ ترین تفصیلات کیا چھ ات حملس حوالہ تو یہ حملہ کتین چھ سپودمت دیکھیں امین میں آپ کو بتا دوں کہ پہلے جو معمول کے مطابق اگر ہم یہ کہے گے کہ پولیس پارٹی جو ہے وہ بجبیڑا چوک میں تھی اور بجبیڑا چوک میں جو ہی شام کا وقت اور شام کے وقت یہاں پر گولی چلنے کی آواز جو ہے وہ سنائی دی گئی جہاں پہ گولی چلی وہ بالکل جو پرانا بس سٹینڈ ہے اس کے باہر بتایا جاتا ہے حالانکہ اس کے بعد جو اسسٹنٹ سب انسپیکٹر اس گولی کا نشانہ بنے وہ زخمی ہوئے زخمی حالات میں ان کو پہلے سب ڈسٹرکٹ اسپتال لایا گیا جہاں پر ان کا جو علاج ہوا علاج کے بعد ان کو شری نگر منتقل کیا گیا لیکن جو ذرائع کے مطابق جو ہے وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جانباک ہوئے لیکن اس بات ابھی تصدیق ہونی باقی ہے لیکن ذرائع کے مطابق کہ جو اسسٹنٹ سب انسپیکٹر
शहर है वो जामबाग हुए, लेकिन जिस तरह से मैंने कहा कि जब ये गोली चली तो गोली चलने के बाद जो आसपास की दुकानें हैं वो बंद हुई और जो लोग हैं उन्होंने भागना वहां से शुरू किया। उसके फौरन बाद वहां पर जो मकामी पुलिस है, मकामी पुलिस के साथ साथ सीआरपीएफ और इंडियन आर्मी ने उस इलाके को घेराबंदी की और हमलावरों की तलाश अभी भी इलाके में जारी है, लेकिन इस बात की तस्दीक होनी अभी बाकी है कि क्या जानबाग हुए या उनका इलाज चल रहा है। फिदा, एएसआई के हवाले से जो खबर एजेंसी से सामने आ रही है उसमें यही बताया जाता है कि जख्मन हिंस दग नवेत्रन किन फिलहाल फौत सपुदमुत, मगर अगर अत सत्य कत करो इस ये एएसआई पुलिस अफसर अमिस मुतलिक ये मालूम सपुदमुत ये कम बटालियन उस पुलिस तो ये कत रिहायशी। देखिए अमीन, मैं आपको बता दूं कि जम्मू कश्मीर पुलिस के साथ जो है वो बिजवाड़ा पुलिस स्टेशन में वहां पर बैठे थे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो है वो तैनात थे और शाम के वक्त एक पार्टी के साथ वो बताया जाता है कि बाहर आए थे, क्योंकि नाका पार्टी जो है वो यहां पर लगी रहती है। अगर हम बिजवाड़ा कस्बे की बात करेंगे या पूरे बिजवाड़ा इलाके की बात करेंगे, कहीं ना कहीं पे नाकाबंदी होती है और बताया जाता है कि ड्यूटी पर मामूर थे और ड्यूटी पर जो अचानक से जो बंदूक बरदार है वो सामने आए और उन्होंने अंधाधुन गोलियां चलाई है जिससे वो शदीद तौर पर जख्मी हुए। जिस तरह से मैंने कहा कि पहले जब गोली चली उसके बाद जो आसपास की दुकानें थी वो बंद हो गई और यही बताया गया कि आखिर ये गोली कहां पे चली, लेकिन बाद में यही पता चला कि ये जो बिजवाड़ा का मेन कस्बा है वहां पर ही गोली चली जिसमें असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो है वो निशाना थे जिससे वो शदीद तौर पर जख्मी हुए और बताया जाता है कि जख्मी हालात में उनको श्रीनगर रवाना किया गया। लेकिन इस तरह से जिस तरह से आपने खुद भी बताया देखिए एजेंसीज कुछ ऐसी है जो बता रहे कि वो जामबाग हुए हैं जख्मी किताब न लाते हुए, लेकिन अभी इसकी तस्दीक जो है वो होनी बाकी है। बिल्कुल फिदा, तुम से सदा शुक्रिया। तो खबरनामस में ऐसे थी मैं फिदा हुसैन यमजन अनंतनाग पे तफसीलात फराम करान तथ वाक सवाल इस शाम पत वन बिजबेड़ इलाक में पेश आव या दौरान नामालूम बंदूक बरदारों तरफ अक एएसआई मोहम्मद अशरफ नावक शदीद जख्मी करना आव तो यदव इलाज मालज बापत श्रीनगर मुंतकल करने उस आमुत ताहम च एजेंसी जरिए खबर में वन आमुत के जख्मन हिंस दाग नवेत्रन किन सह हस्पताल अंदर फौत सपुदमुत। जम्मू में आज पीडीपी तरफ कन्वेंशन साज कर आमुत यथ पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती तो दोमो लीडरों अलाव वर्करों शिरकत कर अत मौक ये मौजूद सूरत हाल हवाले कथन दल दिन आव तुम महबूबा मुफ्ती मरकजी सरकार तो भारतीय जनता पार्टी हिंस नक्तचीनी करान वोनमुत ज अमि जमात तरफ नफरत सियासत करित लूक गुमराह करने की कोशिश करने इवान ये जन तमो अत मौक पे वोन ये मरकजी सरकार तरफ खसूसी दर्ज खत्म करने वज जम्मू कशीर हिंदन लूकन तमीर तरक्की हवाल कया वाद करना आई ताहम चुन आज ताम कह वाद पूर करना आमुत। जी जो नया आया है ओमिक्रॉन इससे सबसे ज्यादा अफेक्ट इस समय जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है वो ब्रिटेन में है, अमेरिका में है, हिंदुस्तान अभी भी थोड़ा सा बचा हुआ है, महाराष्ट्र का पोर्शन है जहाँ पे ये केसेस काफी आ चुके हैं दिल्ली में। अगर आप मुझे बताएंगे कि जम्मू कश्मीर की समस्या कहाँ से शुरू हुई तो मैं कहूँगी एक संविधान एक विधान एक प्रधान का जब नारा दिया बीजेपी वालों ने, जम्मू कश्मीर के लोगों ने, जिन्होंने जिन्ना का टू नेशन थ्योरी को अलग करके इस मुल्क के साथ हाथ मिलाया था शर्तों पे कि आप हमारी साख कश्मीर का सिख अलग है, वो पंजाब के सिख के साथ उसकी जबान जरूर मिलती है मगर यहाँ के डोगरा, यहाँ का सरदार, यहाँ का कश्मीरी, यहाँ का राजपूत, यहाँ का गुजर, यहाँ का पहाड़ी ये अलग है। ये एक गुलाब था हिंदुस्तान के गुलदस्ते में। कहते हैं जिन्ना ने उन्होंने हिंदुस्तान का बंटवारा कर दिया, हिंदू मुसलमान को अलग कर दिया, मगर अगर आज आप देखेंगे आज हजारों जिन्ना है जो न सिर्फ जमीन का तो हो गया यहाँ के इंसानों का बंटवारा करते हैं, यहाँ के हिंदू मुसलमान का बंटवारा करते हैं और ये वो लोग हैं जिन्होंने आजादी में अपना कोई योगदान नहीं डाला, ये उस वक्त अंग्रेजों के तलवे चाहते थे, आज हमें देशभक्ति सिखाते हैं ये। कहीं मुझे इनका एक नाम बताइए जो कभी जेल गए हो, एक एक लीडर का नाम बताइए जो आजादी के लिए जेल में गया हो, जिसने आजादी की लड़ाई लड़ी हो। नहीं, ये उनके तलवे चाटते थे उस वक्त अंग्रेजों के। अभी आपने देखा पाकिस्तान के अंदर एक श्रीलंकन को
लिंच किया गया, मार मार के उसको जला दिया गया। हमारे यहां तो ये भी रोज होता है। अब आप भी बताइए फर्क क्या रहा जैन हक के राज में और आज जो इस वक्त हमारे मुल्क में हो रहा है। आप सोचिए इस बात को। कम से कम वहां जब लिंचिंग हुई तो वहां के वजीर आजम ने उसको क्रिटिसाइज किया, कहा आज पाकिस्तान का सर शर्म से झुक गया। मगर जब हमारे यहाँ लिंचिंग होती है, माइनॉरिटीज को मारा जाता है, दलितों को मारा जाता है, तो उनको हार पहनाए जाते हैं, लिंचिंग करने वालों को हार पहनाए जाते हैं। क्या यही है? क्या यही हमारा मुल्क गंगा जमुना तहजीब का मुल्क है? यहाँ शेर और बकरी एक ही घाट पानी पीते हैं। यहाँ पर गोडसे की सियासत नहीं चलेगी। अरे आप जो अपने आप को हिंदुस्तानी कहते हैं, मैं कहती हूँ इंदिरा गांधी थी वो जंग जीत के आ गई, वाजपेयी जी लीडर थे वो करगिल में उन पे जंग थोपी गई, उन्होंने वो जंग जीत के दिखाई। आपने क्या किया? चीन तो सारा लद्दाख आ गया, क्या किया? नाम लेते हैं चीन का? नाम लेते हैं क्या चीन का कि जो चीन लद्दाख में सारी जमीन खा गए आपकी, हजारों कनाल जमीन पे उसने कब्जा किया है। वहां से देखिए उत्तराचल जो दूसरे बाकी हमारे इलाके हैं, वहां देखिए उन्होंने बस्तियों की बस्ती आबाद की। मुंह खोलते हैं क्या चीन के बारे में? मुंह खोलते क्यों? क्योंकि उससे वोट नहीं मिलेगा। जम्मू के लोगों को बताते हैं हमने 370 खत्म किया जम्मू की तरक्की के लिए। नहीं मेरे भाइयों, इन्होंने 370 आपकी तरक्की के लिए खत्म नहीं किया, इन्होंने इसलिए किया ताकि ये यूपी बिहार बाकी जगह इलेक्शन में बताएं कि हमने 370 खत्म किया। अब आपको रोटी नहीं चाहिए, अब आपको नौकरी नहीं चाहिए, अब आपको बिजली नहीं चाहिए, अब आपको पानी नहीं चाहिए, आप जाके कश्मीर में प्लॉट खरीदो। यही मरकजी सरकार तो भारतीय बद्रीवास में आज कांग्रेस पार्टी तरफ कन्वेंशन साज करना आमुत यथ मज पार्टी हिंद सीनियर लीडर गुलाम नबी आजाद तो दोमियों लीडरों अलावा वर्करन हिंद बड़ तदाद शिरकत कर अत मौक पे वर्करन पे जोर दिन आव तम गलक पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत कम कर गुलाम नबी आजादन अत मौक पे मरकजी सरकार नुक्त चीनी करान वोमुत जोदव मरकजी सरकार तरफ जम्मू कशीर हिंदन लूकन कई खाब हावना आई ताहम जमीनी सूरत हाल अत बरकस वह चीफ की आबादी 30 करोड़ थी, आज 150 करोड़ है, 120 करोड़ बढ़ गई। कोई इस गवर्नमेंट ने, इस सरकार ने कोई हवा में बनाया है 120 करोड़ लोगों के लिए बैठने का इंतजाम? ये बढ़ेंगे तो जंगल की जमीन देंगे, सरकारी जमीन पे जाएंगे, शर्मनाक पे जाएंगे, घाई चरही पे जाएंगे, क्योंकि आसमान पे तो कोई तय खाने नहीं है रखने के, इनकी समझ में नहीं। अरे आप अब 47 में इतनी जमीन पे रह सकते थे तो आज क्यों नहीं रह सकते? अरे खुदा के बंदो, उसके बाद 100 करोड़ आबादी देश की बड़ी है और 130 लाख स्टेट की बड़ी है, तो इसको तो बढ़ना है। और जमीन कम हुई, हर जमीन एक सड़क जो पगडंडी की उसकी 8-8 लैंड जमीन बन गई, 6 लैंड जमीन बन गई, 4 लैंड जमीन बन गई, इंडस्ट्रियां बन गई, स्कूल बने, कॉलेज बने, अस्पताल बने, तो जमीन तो घटती जा रही है। तो अगर इसको हम जंगल में नहीं दें, इसको सरकारी जमीन में नहीं दें, तो इसको क्या करे इस इंसान, ये समझ में नहीं। इतना दिमाग है इसलिए ऐसी सरकार जिसके पास दिमाग की कमी हो, जिसके पास आंखों की रोशनी नहीं दिखाई दे रही हो, कान इधर नहीं हो और दिल नहीं हो, उसको जाना चाहिए, घर भेज लेना चाहिए। उसका धर्म जात मतलब कुछ भी हो, उसे पैक करो, घर भेज दो और अपने नुमाइंदे चुन के लाओ जो अच्छी तरह से देख ले, जिनका दिमाग भी बराबर चलता हो, दिल भी हो, सब लोग बराबर दिखाई दे, सब लोगों के साथ बराबर का सलूक करें, सब जातियों सब धर्मों के साथ सलूक करें, ऐसे नुमाइंदों की जरूरत है और उस इलेक्शन की हमें बहुत जल्दी जरूरत है।
नाजरीन कौशर खबरनाम जारी है तो नमो अख तजारती वक्फ़।